दोस्तों फ्लिपकार्ट की चल रही है फ्रीडम सेल और इस फ्रीडम सेल में वॉशिंग मशीन एंड रेफ्रिजरेटर पे ह्यूज डिस्काउंट है। मैं कुछ 3 डील बताऊंगा वॉशिंग मशीन की एंड रेफ्रिजरेटर्स की जो आप मिस नहीं करना चाहते। अगर आप लेने का सोच रहे थे इस बजट सेगमेंट में तो ले लेना। जो भी डील्स मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको यहाँ पे व्यू प्रोडक्ट आ जाएगा, उस व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक करके आप खरीद सकते हैं। पहली वॉशिंग मशीन है हमारी सैमसंग की तरफ से आने वाली 12 kg की 1400 RPM वाली bespoke AI लॉन्ड्री की वॉशिंग मशीन जो AI इकोबबल टेक्नोलॉजी के साथ में आती है, जिसका प्राइस है 45,999 आफ्टर ऑल द बैंक डिस्काउंट एंड ऑल। इसको आप 31,400 में खरीद सकते हो। आपको यकीन हो रहा है 14-15 हज़ार रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है क्रेडिट कार्ड वगैरह से, और 12 kg की AI वॉशिंग मशीन जो वाईफाई वगैरह से सबसे कनेक्टेड है, इतने कम प्राइस में आ रही है। भैया ये किलर डील्स लेके आते हैं फ्लिपकार्ट वाले, क्या ही कर सकते हैं। सेकंड वॉशिंग मशीन है हमारी LG की तरफ से 9 kg वाईफाई इनेबल्ड AI थिंक्यू वाली जो है, ये भी 5 स्टार वॉशिंग मशीन, 5 स्टार की वॉशिंग मशीन है। ये 39,000 रुपीज़ की आ रही है, लेकिन आफ्टर ऑल द बैंक डिस्काउंट और सब चीज़ों को मिला के ये पड़ेगी आपको 26,903। ओह माय गॉड, करीबन 13,000 रुपये का डिस्काउंट आफ्टर ऑल द बैंक डिस्काउंट। वैसे ही प्राइस कम है, ऊपर से बैंक क्रेडिट कार्ड का डिस्काउंट और से ज़बरदस्त प्राइसिंग है। यू कैन नॉट मिस दिस डील। और तीसरी वॉशिंग मशीन जो लास्ट है इस वॉशिंग मशीन की कैटेगरी में, वो है हमारी IFB की 8 kg की। मैंने पहले भी सर्च की थी, 8 kg 5 स्टार की वॉशिंग मशीन है और इसमें बहुत सारे फंक्शन और भी मिल जाते हैं, टच पैनल, AI फुली ऑटोमेटिक, वाईफाई वगैरह सब कुछ है। 33,490 का प्राइस दिखा रहा है जो टॉप डिस्काउंट ऑन द सेल है, लेकिन जब आप नीचे वाव डील देखेंगे तो 25,653 का प्राइसिंग है, जो कि एक और अमेजिंग है। 25,000 रुपये में वाईफाई इनेबल्ड वाला IFB का 8 kg का 5 स्टार का वॉशिंग मशीन मिल रहा है, मिस नहीं कर सकते। थोड़ी सी रेफ्रिजरेटर की डील्स भी देख लेते हैं। सबसे पहला रेफ्रिजरेटर है दोस्तों 350 लीटर का सैमसंग का ये रेफ्रिजरेटर है, जो कि डबल डोर में आ रहा है, 3 स्टार का है ये। इसका प्राइस है 40,490 रुपये, लेकिन जब इससे आप खरीदने जाएंगे तो ये 31,978 रुपये का पड़ रहा है, जो कि एक किलर डील है। दूसरी बात करें तो दोस्तों वर्लपूल का है। वर्लपूल का ये 308 लीटर का फ्रॉस्ट फ्री डबल डोर रेफ्रिजरेटर है, जो कि 32,490 रुपये का आ रहा है, लेकिन इस फ्रिज को आप 24,978 रुपये में खरीद सकते हैं इस फ्रीडम सेल में। यह है हायर का 520 लीटर का फ्रॉस्ट फ्री डबल डोर बॉटम माउंट 3 स्टार। डबल डोर नहीं, 4 डोर है, ऊपर भी 2 डोर है, नीचे भी 2 डोर है, ये अलग लेवल वाला है। इसका प्राइस है 95,999 रुपीज़, मतलब 95,96 रुपये का, लेकिन बैंक डिस्काउंट वगैरह के बाद आपको ये मिलेगा 80,000 रुपये का, जो कि एक और अमेजिंग डील है। जो भी प्रोडक्ट खरीदना हो यहाँ पे व्यू प्रोडक्ट में जाकर खरीद सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वरना किसी और दिन मिलेंगे हम आपको ऐसे ही स्क्रॉल करते हैं।